बेसिकली जो है हमजा भाई की कार में एक फॉल्ट आ गया, टायर थोड़ा जंप हो रहा, डांस कर रहा पीछे का टायर। समझ नहीं आ रहा क्या करना कि यहाँ पे एक शॉप मिली, बहुत बड़ी मुश्किल से मिली हम लोगों को ये रिपेयर शॉप, पर ये बंद है। देख रहे अब क्या करना कि के लिए अब ऐसा डिसाइड करे कि यहाँ पे एक करीब में एक पेट्रोल पंप है बक्की किस बोल के बहुत बड़ा, तो उधर जाके ट्राई करके देखने वाले हैं। अब पाना होना है, पाना नहीं है। ये भी एक गैस स्टेशन है यहाँ पे, पायलट मशहूर दिख रहा है ये भी। बहरहाल हम लोग निकले थे यहाँ पे एक जास्मिन बोल के एक टर्किश रेस्टोरेंट है, तो पूरे बहुत टाइम के बाद निकले, रमज़ान के बाद खाएंगे बोल के, पर हमारे कहने ये पाना नहीं था, चकले लग जा रहे। क्या बोल रहा उन्हें? $20 बोल रहा, तो इन्होंने $20 में सौदा कर गया है। टायर खोलने का पट्टा कार लेके आ गया, पूरी एकदम मास्टर दिख रहा। देखेंगे अब कैसा खोलता, आके देख लेता ना भाई पूरा। 24/7/365 पक्का राइट साइड का टायर ही है। हाँ इसको चेक करो, पक्का है। हाँ उसको बोलो ना एक बार। हाँ सब ले लो सर्विस आज $20 में भाई, 1600 रुपये फिर खा लीजिए। ये सिस्टम अपने थोड़े इंडिया में थोड़े जगहों पे है नहीं, सब खोलने का डायरेक्ट। There's separation, यो ओके but you do need a new tire. ओके। चलो अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉब्लम तो थोड़ी सॉर्ट हो गई, समझो मिल गया हिस्सा। रिसेंटली जो है अपने हैदराबाद के 3 बच्चों का एक्सीडेंट हुआ केंटकी में, उसमें से बेचारे 2 लोगों का इंतकाल हो गया। सो भाई गुजारिश है कि देख संभल के चलाइए, यहाँ पे यूएस के रोड्स पे बहुत डेंजरस है, थोड़ा अपना अच्छा टेक केयर कर लीजिए। टेम्पररी टायर है, ज़्यादा नहीं चला सकते बोल रहा हूँ। इसका साइज़ कैसा है, अलग है क्या? स्कूटी का टायर है, स्कूटी का नहीं, छोटा वाला है, ये छोटा है। नहीं ये पीछे का है, टेम्पररी ऐसे डालना लगता है। ऐसे ही लगाते हैं, आप छोटे लगाते हैं टेम्पररी। बाजू कारों में जैसे नहीं हाँ मैं भी देखा अलग अलग, पर अपने इंडिया में तो सेम साइज़ का लगाते हैं ना भाई। लो मिले भाई साहब, कर दे रहे। अच्छा करें तो क्या हुआ, अभी ले लेंगे। लैब्स इनके लिए। फूक गई टायर टायर हाँ फुका आ गया टायर। हाँ क्या के रोड़ा नहीं मैंने उड़ा रहे भाई, टायर क्या चीज़ है? टायर ही थोड़ी है, टायर फूटा नहीं, फुका आ गया टायर में। खा ले के आ रहे क्या है, क्या अकेले अकेले खा ले के आ रहे क्या है कि वो अब अपने इंडिया वालों को भी ऐसी चलती फिरती गाड़ी बना लो, बोलो क्या करना है, जाना है क्या है कि मैं क्या सोच रहा था मालूम, मैं चिकन बाहर निकाल कर रखे थे, चिकन बना लेंगे घर को जाके। हाँ वाह नाउ यू आर गुड टू गो। अरे 21 सेकंड में नीचे हो गई कार भाई, डाल दो भाई, जाएगा अच्छा है, फुट लो कितना। थैंक यू वेरी मच।